दोस्तों, आप सभी को मेरा चैनल पे स्वागत करता हूँ। उम्मीद है आप सभी ठीक होंगे। तो आज हम लोग आया है मेट्रो सफ़र के लिए। मैं और मेरा दोस्त लोग भी है। सो चलिए आपको लेके चलते हैं मेट्रो के सफ़र पे। अभी ये मेरा दोस्त मेट्रो टिकट काउंटर में लाइन लगाया हुआ है। लाइन बहुत ही लंबा है, बहुत आदमी लोग हैं, आप लोग देख सकते हैं। और ये मेरा दोस्त है, हम लोग तीनों साथ में जा रहा है बाईपनाहारी टू कब्बन पार्क। ये रहा बाईपनाहारी का मेन एंट्रेंस, आप लोग देख सकते हैं। ये बाईपनाहारी का मेन एंट्रेंस है और ये टिकट है, मेट्रो का टिकट है। अभी ये टिकट को आप स्वाइप करके निकल जाना है। और यार ऐसे पे मेट्रो में ये रहा मेट्रो, लोग देख सकते हैं। ये एक मेट्रो है। और सभी लोग यहाँ पे मेट्रो इंतज़ार कर रहा है मेट्रो स्टेशन पे। ये मेट्रो ट्रैक है और ये हम मेरा दोस्त लोग हैं, लोग तीनों साथ में जा रहे हैं। ये रहा मेट्रो ट्रैक। थोड़ी ही देर पे यहाँ पे मेट्रो आ गई है। सभी लोग यहाँ पे मेट्रो को इंतज़ार कर रहे हैं। ये रहा मेट्रो का टिकट। ये मेरा पीछे में भी एक मेट्रो खड़ा है। ये अभी मेट्रो आ गया है, आप लोग देख सकते हैं। ये मेट्रो आ रहा है अभी। सो फाइनली हम लोग मेट्रो का अंदर में घुस चुका है। मैं और मेरा दोस्त घुस चुका है। ये आप लोग देख सकते हैं, मेट्रो बहुत ही क्लीन है। सभी लोग सोशल डिस्टेंस मेंटेन कर रहे हैं। तो गाइस आज के लिए इतना ही। आपको